أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ بالوجه الكريم وسلطانه القديم من الرجس الخبيث المخبث الشيطان اللعين الرجيم وقبيله ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم. تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں سلام علیکم. گفتگو اولیاء کرام پہ چل رہی ہے اور آج تیسرا حصہ تیسری قسط جو بھی سمجھ لیجیے. آج کی گفتگو جو ہے وہ حضرت فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ پر ہے. نام ان کا فضیل اور والد گرامی کا نام عیاض اور دادا کا نام مسعود. آپ سمرقند میں پیدا ہوئے یہ کوفہ میں, تو آپ کو پتا ہے کہ اختلاف ہیں, چونکہ ابتدائی دور ان کا گمنامی میں ہوتا ہے اتنا دھیان نہیں دیتے, تو سمرقند کوفہ اور بھی دوسرے علاقے کسی نے کچھ کہا. اور آپ کا دور جو ہے یہ وہی دور ہے, حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ دنیا سے جا رہے ہیں ان کا آخری, اور حضرت امام اعظم نعمان بن ثابت کا دور اور عبد الواحد بن زید ہارون الرشید کا دور, یہ دور جو ہیں یہ قریب قریب سارے دور انہوں نے پائے ہیں. یہ وہی, یعنی آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ دوسری صدی ہجری کے یہ عظیم صوفی ہیں. آپ کا ابتدائی جو زندگی ہے وہ بڑی حیران کن زندگی ہے. میں بڑا حیران ہوتا ہوں اس کا, ایک امیزش سی ہے جس کے اندر عبادت بھی نظر آتی ہے برابر چلتی ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ڈکیتی بھی چل رہی ہے. آپ زبردست مشہور ڈاکو تھے, اور ڈاکہ جو ڈالتے تھے گھروں میں جا کے چوری نہیں ہوتی تھی. سیریا شام جو ہے سیریا اور خراسان, اس کے ہائی وے پہ ڈاکہ ڈالتے تھے چھپ کے, کہیں لوگوں کے گھروں میں چوری نہیں, ہائی وے کے اوپر کاروان کے کاروان لوٹے جاتے تھے. لیکن میں پڑھتا ہوں تو حیران ہو جاتا ہوں, ڈاکہ ڈالنا ہے یہ کام ہے, لیکن نماز باجماعت ہوگی, نوافل مکمل پڑھے جائیں گے, روزے رکھتے ہیں, بلکہ جو جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھتا ناراض ہو جاتے ہیں. اور اصول یہ بنایا ہے کہ عورت کو لوٹا نہیں جائے گا, اور جس قافلے میں عورت ہوگی اس قافلے کو بھی نہیں لوٹا جائے گا. یعنی اصول دیکھ لیں آپ کہ عورت کو نہیں لوٹیں گے, اس کا انکور نہیں کرنا, اسے ہاتھ تک نہیں لگانا, اور اگر قافلے میں عورت ہے تو پورا قافلہ ہی چھوڑ دیا جائے گا, اور پھر جسے لوٹتے اس کا نام لکھا جاتا کہ تمہارا نام کیا ہے, رہتے کہاں, اور پھر لکھا جاتا جس بندے سے کتنا مال کیا مال لوٹا گیا, اور پھر جس سے مال لوٹتے اسے تھوڑا سا مال واپس دے دیتے. کیوں؟ کہ اس کا ڈیسٹینیشن ابھی دور ہے, تو وہ اپنے ڈیسٹینیشن پہ اپنے سفر پہ وہ پہنچ پائے. اور پھر غریب کو نہیں لوٹتے تھے, عالم دین کو نہیں لوٹتے تھے, اور جو آدمی مال رکھ جاتا تھا ان کے پاس اس کا مال نہیں لوٹتے تھے. یہ اصول جب میں دیکھتا ہوں میں بڑا حیران ہوتا ہوں, تو مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے یہ غریبوں کو لوٹتے ہی نہیں تھے, امیروں کو صرف لوٹتے تھے. اب بتائیے آپ کو کہ کوئی ایسا قافلہ ہوتا ہوگا کہ جس میں عورتیں نہ ہوں, تو ان کا یہ اصول تھا کہ جس قافلے میں عورت ہے اسے لوٹنا نہیں, تو معلوم ہوا کہ تعداد اور کم ہوگی, اور پھر غریب کو نہیں لوٹنا تعداد اور کم ہوگی, پھر لوگوں کو مال جو ہے وہ اتنا دینا ہے تو اپنے ڈیسٹینیشن پر پہنچ جائیں, مال کم ہو گیا, اور پھر یہ ہے کہ اس کا نام لکھ لینا ہے. ایک دفعہ ایک آدمی نے پوچھ لیا, فضیل بن عیاض سے پوچھ لیا, کہنے لگے یار میری انویسٹیگیشن کے مطابق نماز بھی پڑھتے ہو, روزہ بھی رکھتے ہو, نوافل بھی پڑھتے ہو, تو یہ ساتھ میں ڈاکہ کیا ہے, یہ سلسلہ کیوں چل رہا ہے؟ تو آپ نے پھر آیت پڑھی, وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله ان يتوب عليهم ان الله غفور رحيم. میں جب پڑھتا ہوں تو حیران ہوتا ہوں کہ اس دور کے لوگ جو عام کامل لوگ ہیں ان کی آیات قرآنی
और हदीस के ऊपर कितनी नजर है कि उनका जितना आज पढ़ने के बाद हासिल होता है वो लोग आमतौर पर जानते थे। यानी ये आज पढ़ने कर पढ़कर उसको सुनाने का मतलब ये था कि मुझे रब ताला से उम्मीद है एक दिन काम हो जाएगा। बस ये कुछ अदाएं थी उनकी खास कि रब ताला फिर एक दिन उनको मोड़ के वापिस ले आया। हजरत फजल बिन अय्याज एक दिन डाका डालने के लिए गए, काफिले वाले सोए हुए, रात की तारीकी है और आपने कहा कि इनको गफलत में जा दो, तो डाके के लिए जब पहुंचे काफिले वाले सोए हुए, तो आप एक खैमे के करीब से गुजरे, उस खैमे के अंदर से कुरान मजीद की आवाज आ रही थी। और जब आप हजरत फजैल बिन अय्याज जो है दबे कि किसी को खबर तक ना हो, जब उस के करीब पहुंचते हैं, खैमे के करीब पहुंचते हैं, तो वो शख्स तिलावत कर रहा था आमनु अन तख्शा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह। क्या अहले ईमान के लिए वो वक्त नहीं आया कि उनके कुलूब अल्लाह ताला के जिक्र से खौफ ज़दा हो जाए, यानी उनके दिल पे खौफ आ जाए? कोई ऐसा वक्त नहीं आया? बस अगर ये आयत को समझ रहे हैं तो आयत इन्होंने पढ़ी दी है। उस वक्त आंखों में आंसू आ गए और ये आयत जो है वो दिल पे जाके तीर बन के लगी। और तो जब दिल पे तीर लगता है ना, तो फिर जो खून निकलता है उसका नाम आंसू है। याद रखिए, जब दिल पे तीर लगता है तो वहां से जो आंसू निकलता है, जो खून निकलता है, उसको आंसू कहते हैं। वो आंखों से निकलता है, आंखों से आंसू निकलता है। दबे पांव पीछे पलटे, हजरत फजल बिन अय्याज रहमतुल्लाह अलैह, दबे पांव पीछे पलटे, दूसरों से को इशारा किया वापस आ जाओ, क्योंकि लीडर थे डाकुओं के, सबने हुक्म माना, वापस आ गए। दूर जाके कहने लगे, सुनो आज के बाद चोरी से तौबा, डाका डालने से तौबा, तुम्हारी मर्जी है, तुम जो मर्जी करो, मैं आज के बाद डाका नहीं डालूंगा। इसलिए मैं कहा करता हूं ख्वातीन हज़रात कि आप बात को बयान करते रहा करो, अपने घर के अंदर, अपने दोस्तों के अंदर, तबलीग करते हुए, जिस शोबे से भी आप ताल्लुक रखते हैं, आप बात बयान करते रहा करो। यह ना सोचा करो कि मैंने अपने बेटे से या अपनी बेटी से या अपनी बीवी से एक मरतबा कहा है नमाज पढ़ो, दो मरतबा कहा है नमाज पढ़ो, तीन मरतबा मैंने बात समझाई है, मेरी बेटी नहीं मानी, मेरा बेटा नहीं माना। इस कोई ऐसा वक्त आएगा कि उस वक्त में वही बात जिसको आपने 50 मरतबा दोहराया उसने असर नहीं किया, हो सकता है वो किसी लम्हे जिंदगी के किसी मोड़ पर आके वही बात असर कर जाए। वमा अलैना इल्लल बला, क्या है कि बस हमने पहुंचाना है, तो वो बात को पहुंचाते रहिए, पहुंचाते रहिए। तो इसलिए मैं उम्मीद करूंगा कि ये जो हमने सिलसिला शुरू किया है औलिया इकराम का तज़किरे का, ये आप मेरी मदद करेंगे, आप इस मैसेज को आगे तक पहुंचाएंगे, खुद भी सुनेंगे और दूसरों को भी जो है वो सुनाएंगे, और जहां तक नहीं पहुंच पाते आप ये हमारा लिंक जो है वो वहां तक पहुंचाएंगे, ताकि हम लोग शामिल हो जाएं इस पैगाम को पहुंचाने में। तो हजरत फजल ने जब कहा कि भाई मैं आज के बाद चोरी नहीं करूंगा, आपने दोस्तों को छोड़ा और वो दफ्तर जो था जिसके अंदर नाम लिखते थे वो ले लिया, उनसे लेके चल पड़े। आप रेशम का कुल्ला पहनते थे, कपड़े बड़े कीमती पहनते थे आप, और गले में तस्बीह लटकाए रखते थे। सब को छोड़ छाड़ के सहरा में जा रहे हैं और आंखों से आंसू जारी हैं। राह में एक काफिले वालों ने पड़ाव डाला, उन्होंने इनके गले में तस्बीह देखी, सर पे पगड़ी रेशम की, उन्होंने समझा से कोई और आदमी है, पहचानते नहीं थे। तो एक साहब बीच में से बोले, कहने लगे भाई पड़ाव तो डाल लिया है काफिले वालों, ध्यान से रहिएगा, यहां बहुत बड़ा डाकू फजल है, माल लूट लिया करता सबका। इतना कहना था, हजरत फजल रो पड़े, बुलंद आवाज से उन्हें कहने लगे, बेखौफ होकर यहां कयाम करो, फुजैल डाकू तुम्हारे पे डाका नहीं डालेगा, इसलिए कि वो मैं ही हूं और मैंने तौबा कर ली। अल्लाह अकबर। हजरत फुजैल बिन अय्याज तौबा कर चुके, अब तौबा मुकम्मल कर ली है। अब उन्होंने उस दफ्तर में नाम जो रजिस्टर में लिखे हुए थे उन लोगों के घरों में पहुंचे, क्योंकि वो एड्रेस लिख लेते थे, माल लिख लेते थे, और जिसका दे सकते थे माल थोड़ा था उसे माल दिया, और जिसका नहीं दे सकते थे उससे जाके माफी मांगी कि मुझे माफ कर दो। वो जैसे तैसे राजी होता था उससे, अपने जुर्म की माफी उस मांगते थे, और वो कहलवाते थे उसके मुंह से कि तुम कहो कि मैंने तेरे जुर्म को माफ कर दिया। अल्लाह। अब तो देखिए, जो जब फजैल इतने मशहूर थे डाका डालने में, तो जब ये माफी मांगने जाते होंगे तो इस बात की शोहरत कितनी फैली होगी, कई लोगों की तो आंसू निकल जाते थे। कई लोगों ने जितनों तक आप पहुंच पाए, जिनसे मुलाकात हो सकी, सबसे आपने अपने जुर्म की माफी चाही,
और जिस तरह तदारुक हो सकता था आपने किया, फिर आपके मन में यह आया कि मैं अब इल्म में दीन हासिल करूं। मुकम्मल उस दौर में ढूंढा कि सबसे बड़ा आलिम कौन है, तो कूफा में पता चला कि नुमान बिन साबित रहमतुल्लाह अलैह अलमरूफ इमाम आजम अबू हनीफा वो हैं। जाकर उनकी महफिल में बैठ के उनके मदरसे में दाखिला ले लिया। तो फुजैल बिन अय्यास रहमतुल्लाह अलैह इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द हैं। इल्म दीन हासिल किया। हजरत इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह बहुत कदर करते थे इनकी, बहुत इज्जत करते थे। अब जब वहां से इल्म हासिल कर लिया कुरान और हदीस का, इल्म हासिल करने के बाद अब मन चाहा कि मैं तसव्वुफ में कदम रखूं। तो तसव्वुफ में जिनकी शोहरत थी हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह। अब तसव्वुफ में मलका हासिल करने के लिए हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में पहुंचे। और जब आप बसरा में पहुंचे तो मालूम हुआ कि हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल हो चुका है, आप दुनिया से रुखसत हो गए। आपका इतना सुनना था कि आप वहीं बैठकर रोने लगे। हजरत फुजैल बैठकर रोने लगे, जारो किता रो रहे हैं। तो एक आदमी करीब आया, कहने लगा रोते क्यों, परेशान क्यों होते हो? हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का पूरा फैज मौजूद है। ख्वाजा अब्दुल वाहिद बिन जैद रहमतुल्लाह अलैह ये उनके मुरीद खास हैं। इनको उम्मे ने वो खिरका अता फरमाया है कि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली को दिया था और मौला अली ने हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह को दिया था और हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने अब्दुल वाहिद बिन जैद को दिया है, वो उनके पास खिरका है, तुम उनके मुरीद हो जाओ। तो ख्वाजा फुजैल बिन अय्याज रहमतुल्लाह अलैह ये मुरीद हुए अब्दुल वाहिद बिन जैद के। उन्होंने सीने से लगाया, मुरीद बनाया, नसाह किए और फरमा लेके जाओ आज के बाद तुम्हारा नाम मुहिब्बान खुदा की फरिश्त में लिखा गया है। बड़ी सादत होती है कि पीर ये जुमला कह दे। तो ये बात याद रखिएगा, यहां आपको बताता जाऊं कि चिश्त अहले बहिश्त इनके जो पेशवा हैं, जो इमाम हैं, बानी हैं, उनमें से ये फुजैल बिन इयाज चौथे हैं। तो चिश्त अहले बहिश्त अपना शजरा जब शुरू करते हैं तो हजरत अली से, हजरत अली के खलीफा हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा जो है वो हजरत अब्दुल वाहिद बिन जैद, हजरत अब्दुल वाहिद बिन जैद रहमतुल्लाह के खलीफा फुजैल बिन अय्याज, यूं चिश्तियों का शजरा जो है वो शुरू होता है। तो ये चौथे पेशवा है, इनसे अंदाजा लगा लीजिए कि कितनी अहमियत है। वहां से तसव्वुफ में तालीम लेने के बाद हजरत फुजैल बिन अय्याज रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह ताला ने अपने शादी तो की थी, अल्लाह ताला ने आपको एक बेटा और दो बेटियां अता फरमाई, बेटे का नाम अली रखा आपने। वापिस आए, इराक के शहरों के अंदर सकूनत इख्तियार की, फिरते रहे, बड़ा अरसा फिरे। एक दिन शौक आया, कहीं मसला पढ़ लिया कि दुनिया के अंदर अगर जुर्म की सजा मिल जाती है तो आखिरत में अल्लाह ताला माफ फरमा देता है। तो अपने मुरीद एक से कहते हैं, जाओ मुझे अमीर शहर के पास ले जाओ कि वो मेरे जुर्मों की मुझ पर हद जारी कर दे, अल्लाह हद नाफिज कर दे ताकि मैं पाक हो जाऊं। आपके इसरार के ऊपर वो शख्स आपको अमीर शहर के पास ले गया। अमीर शहर के पास लेकर कहने लगे, हुजूर ये आए हैं फुजैल बिन अय्याज, कहते हैं कि मुझ पर हद नाफिज की जाए। तो दुनिया तो अब जानती थी, अल्लाह अकबर जल्ला, सब लोगों ने आपके जुर्म को माफ कर दिया, जिन जितना माल था सब लोगों को वापस कर दिया। अमीर शहर एहतरामन खड़ा हो गया, आपकी तजीम की। जब तक फुजैल बिन अय्याज उसकी महफिल में बैठे रहे, अमीर शहर रोता रहा। आखिर वो खुद एहतरामन हाथ बांध के खड़ा और एक अपने दरबान से ये कहा कि बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ इनको घर छोड़कर आओ। अब घर में जब दाखिल हुए, अपनी बीवी से कहते हैं आज बड़ा जख्म लगा है, चलो अब मैं यहां नहीं रहना चाहता, मैं यहां से चला जाता हूं, मैं मक्का जा रहा हूं, तुम मेरे साथ चलती हो तो फाबिया, लेकिन कहो नहीं जाना चाहती, मैं तुम्हें तलाक दे देता हूं। बीवी कहने लगी मरते दम तक आपके साथ रहूंगी, अपनी बेटियों को आप लेके वहां से चले। रवाना हुए, खाना काबा में पहुंच के खाना काबा की मुजावरत इख्तियार कर लिया आपने। खाना काबा में वो चाहे जमजम के पास बैठते, वहां से पानी निकाल के हाजियों को पिलाते, पानी निकाल के लोगों को पिलाते और यूं आपका गुजर बस जो है वो आपकी होती रहती। तसव्वुफ में मशहूर हुए, हज करने के लिए लोग आते, आपकी ज्यारत करते, शोहर सब लोग आपको इज्जत और एहतराम की निगाह से देखते लेकिन आप किसी से नहीं मिलते थे। ज्यादातर वक्त जो है वो क्या करते, आप कमरे के अंदर ही गुजारते।
ना किसी से मिलते, दुआ यही करते रहते मैं बीमार हो जाऊं ताकि बाहर जाना ना पड़े मुझे। रात आती तो खुश हो जाते कि अब लोग मुझे मिलने के लिए नहीं आएंगे। एक दिन क्या हुआ, इबादत फरमा रहे हैं कि कमरे का दरवाजा खटखटाया, हज का मौसम, पूछते हैं कौन, आप अंदर कुरान मजीद की तिलावत कर रहे हैं, पूछा कौन, कहा अमीरुल मोमिनीन हारून रशीद आए हैं, तो कहा मुझे उनसे क्या मतलब, उनको मुझसे क्या काम और मुझे उनसे क्या मतलब, जाओ वापस जाओ, मेरे दरवाजे पे क्यों आए हो। अल्लाह, ये तसव्वुफ है। हम ये ढूंढते हैं आजकल के कोई हमारा बड़ा शोहरत वाला मशहूर आदमी हमारा मुरीद हो जाए ताकि लोगों को बताएं ये उसका मुरीद है, ये उसका मुरीद है। और फजल बिन हियाज कह रहे हैं क्या वास्ता हारून रशीद, अब टाइम नहीं है, मैं आपको बताऊं कि ये कितना, इसका दौर सुनहरी दौर कहलाता है, इस्लामी दौर, सबसे बड़ा दौर है इसका, जबरदस्त, कि जिसमें इस्लाम ने बड़ी तरक्की की है, हमारे इस्लामी मुसलमानों ने साइंस के लिहाज से हर लिहाज से तरक्की की। कहा जाओ चले जाओ, उन्होंने कहा, साथ उनका वजीर था, कहने लगा आप इजाजत नहीं देंगे तो हम बिला इजाजत अंदर आ जाएंगे। कहने लगे बिला इजाजत आने के तुम मुख्तार हो, लेकिन मैं तुम्हें अपने पास आने की इजाजत नहीं देता। वजीर को अमीरुल मोमिनीन को यह कह रहे हैं, उन्होंने जबरदस्ती दरवाजा खोला और अंदर आए। जो ही वो अंदर दाखिल हुए, फुज़ैल बिन इय्याज़ रहमतुल्लाह अलैह ने दिए को बुझा दिया, अंधेरा हो गया, ताकि मैं बादशाह की शक्ल ही ना देख सकूं। अंधेरा जब हो गया, वो आए आगे, उन्होंने हाथ यूं टटोला तो आपका हाथ हजरत फुज़ैल बिन इय्याज़ रहमतुल्लाह अलैह के साथ लगे। जब उनके साथ हाथ लगा तो फरमाने लगे हाथ तो बड़ा नरम है, अगर दोज़ख की आग से बच जाए। मैंने आपको कहा ना कि बस वक्त होता है कि जब जुमला असर कर जाता है। अमीरुल मोमिनीन वहीं बैठ गया, हारून रशीद बैठ गया, क्या लगा हुजूर मुझे कुछ नसीहत कीजिए, मुझे कुछ नसीहत कीजिए। हजरत फुज़ैल बिन इय्याज़ रहमतुल्लाह अलैह ने कहा ये हारून रशीद अब्बासी खुलाफा कहलाते हैं, और ये सारे अब्बासी जो है हजरत अब्बास हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा की औलाद में से, तो सबसे पहले सुनाया, कहा सुनो के चचा और तुम्हारी जद, तुम्हारे अब्बा जिनकी औलाद से हो, उन्होंने एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये कहा कि मोहम्मद मुझे किसी मुल्क की अमीरी दे दो, अमारत दे दो, अमीर बना दो किसी मुल्क का मुझे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चचा की तरफ देखते हुए कहा चचा अताते हक जो है वो उससे बेहतर है, यानी अल्लाह ताला की ताबे फरमानी और उसकी अतात ये बेहतर है कि तुम जाओ किसी मुल्क का, मैं तुम्हें अमीर बना दो। बतलाना क्या था, यानी ये कोई बड़ी चीज नहीं है, ज्यादा बड़ी चीज है बादशाह अल्लाह ताला की अतात है। अमीर हारून रशीद कह रहे कुछ और नसीहत कीजिए। अब आप देखिए क्या अंदाज है, अब आप उसको बता रहे हैं माशरा कैसे ठीक करना, रियाया को कैसे ठीक करनी। पहली मिसाल देकर बताया कि तू खुद को ठीक कर, दूसरी मिसाल देके अब फरमा रहे कि माशरे के साथ कैसा बर्ताव होना चाहिए। फरमा लगे जितने बड़े हैं जितने बूढ़े हैं सबको बाप समझो, और जितने जवान हैं सबको भाई समझो, छोटे हैं बच्चों की तरह समझो, औरतें हैं मां बहन की तरह समझो। तो जब बादशाह अपनी सारी रियाया को यूं फैमिली समझने लग जाएगा तो फिर वो उन पर जुल्म नहीं करेगा, उनका ख्याल रखेगा। और यही बतलाना था कि तुम अपनी रियाया के साथ इस तरीके से सुलूक करो। हजरत फुज़ैल बिन इय्याज़ नसाए पे नसाए करते चले जा रहे हैं और अमीरुल मोमिनीन रो रहे, हारून रशीद रो रहा है। फजल बरमकी बोला क्या लगा बस भी करें आप, क्या आप मार देंगे अमीरुल मोमिनीन को। उस वक्त तो हजरत फुज़ैल गुस्सा फरमा लगे हामान ये तुम लोगों की वजह से और तुम्हारे जैसे ग्रोह हैं कि बादशाह जो है वो काम ठीक तरीके से नहीं कर पाते। हामान जानते हैं कौन है, इतने पावरफुल वजीर को आप हामान कह रहे हैं। तो हारून रशीद ने गुस्सा नहीं किया बल्कि कहने लगा ये तुझे हामान इसलिए कहा कि मुझे फिरौन तसव्वुर कर रहे। फिर भी वो नसाए करते रहे और सुनता और कीजिए। फरमा लगे जाओ बस काफी हो गया। हारून रशीद जब उठ के जाने लगा तो जाते हुए उसने 1000 दीनार की थैली दी, कहा हुजूर ये 1000 दीनार हैं रख लीजिए नजर करता हूं। फरमाने लगे मैं तुझे दोजख से बचाने की कोशिश कर रहा और तू मुझे मुसीबत में मुबतला कर रहा, मेरी नसीहतों का तुझ पर यह असर हुआ कि तू फिर मुझे 1000 दीनार दे रहा, मुझे इसकी जरूरत नहीं है ले जा। हारून रशीद समझा कि शायद इन्हें शक होगा कि मैंने अवाम का पैसा इकट्ठा किया है। तो हारून रशीद कहने लगा ये अवाम का इकट्ठा किया हुआ पैसा नहीं है, ये मेरी मां से मुझे विरसे में मिला था, ये मेरी मां से मिला है, मुझे हलाल है। फरमाने लगे मैं इसका मुस्तहिक ही नहीं, जाओ मुस्तहिकीन में। अल्लाह ये है तसव्वुफ, ये है तसव्वुफ। इसलिए हम वली अल्लाह औलिया कराम के तस्करे करते हैं, इनको पूछते नहीं है
इनकी बातों। आज मैं पढ़ रहा था स्टडी करते हुए मस्जिद के अंदर, मेरी आंखों से आंसू जारी थे। हजरत इब्राहिम बिन अदब का मैं किस्सा पढ़ रहा था जब उनका बेटा उनसे मिला, इंशाल्लाह हम बयान करेंगे अगली किस्त में। मैं रोता रहा हूं, ये इनकी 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 जो सीरत होती, इनके वाकयात जो है वो इंसान की जिंदगी को चेंज कर देते। 30 साल तक हजरत फजल बिन अय्याज रहमतुल्लाह अलैहि हंसे, 30 साल तक, थोड़ा असर नहीं होता। हम लोग एक दिन ना हंसे तो सारे घर के अंदर अजीब सी कैफियत आ रही हो जाती है। 30 साल तक आप कभी हंसे नहीं, और आपके मुरीद खालिस खास बेटा शेख अली रहमतुल्लाह अलैहि, वो भी चाहे जमजम पर ही बैठा करते थे, उसके पास अब्बा की तरह हर वक्त रोते रहते थे। तो अल्लाह अकबर, एक मरतबा इतने कमजोर हो चुके, चाहे जमजम के पास ही बैठे हुए, कोई साहिब करीब से गुजरे, सूरह इब्राहिम की आयत जो है वो पढ़ दे, वतरल मुजरिमीन यौमाइज़, 49 है ये सूरह इब्राहिम की, वतरल मुजरिमीन, तू देखेगा मुजरिमों को। बस इतना था कि आपके बेटे साहबजादे उसी वक्त गिरियाजारी शुरू हुई, और उसी के अंदर आपका इंतकाल हो, चाहे जमजम के पास ही इंतकाल हो। इकलौता बेटा इंतकाल हो गया तो आप हंसे, 30 साल के बाद बेटे के मरने पर हंसे। सब लोग बेटे के मरने पर रोते हैं, और वो भी अकेलोता हो, बंदे को होश नहीं आती, अपने बेटे के मरने पर हंसे। अल्लाह अकबर जल्ला शान। अबू अली राजी, आपके मुरीद खास अबू अली राजी, वो बोले, कहने लगे, हुजूर मैंने 30 साल तक आपको कभी हंसते हुए नहीं देखा, आज आप क्यों हंसे हो? और ये जुमला सुनना, जो जुमला उन्होंने सुना और उन्होंने सुनाया, आप लोग भी सुन लीजिए, और यही टाइटल है, यही जुमला टाइटल है आज का, हर जुमला कोई ना कोई टाइटल होता है, ये जुमला टाइटल है। कहने लगे, मेरे मालिक ने मेरा बच्चा लिया, वो इस बात पर राजी है, तो जिस पे वो राजी हो मैं क्यों ना हंसू। ये जुमला टाइटल, ये हम सब लोगों के लिए एक बड़ी ढारिस है, वो मेरा मालिक है, मेरे मालिक ने बच्चा वापस ले लिया, वो इस पर राजी है, तो जिस पे वो राजी है, जिस बात पे, मैं उस पर क्यों ना हंसू। आपका आखिरी वक्त आया, आपको मालूम हो गया कि मैं अपने रब के पास वापस अब जा रहा हूं। तसव्वुफ के अंदर तन्हाई, उसे तन्हाई तन्हाई, जिस चीज से तन्हाई मिलती है उस चीज को पसंद करते हैं, रात को बड़ा खुश होते हैं, रात आ गई ना तन्हाई। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुनन के पाबंद, एक मरतबा वजू फरमाया तो वजू के अंदर आपको मालूम है ना कि हर उज्व को 3 मरतबा धोना होता है, ये सुन्नत है, हाथ धोने हैं तो 3 मरतबा, कुल्ली करनी तो 3 मरतबा, नाक में पानी डालना 3 मरतबा। उस दिन क्या हुआ कि बाजू धोते हुए 2 बार धो दिया, 2 बार बाजू धोया, 3री मरतबा नहीं धोया और सो गए। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ लाए, कहने लगे, फुजैल आज तूने बाजू 2 बार धोया है, 1 बार नहीं धोया, भूल गया तू। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी नजर है अपने उम्मतियों, क्या आपको यह भी पता है कि 2 बार धोया बाजू, 3 बार नहीं धोया? अल्लाह अकबर जल्ला शान। अपनी बीवी को बुला के वसीयत की जब दुनिया से जा रहे हैं, कहने लगे, अब मैं जाने लगा हूं, ये मेरी 2 बेटी हैं, तू पता क्या करना, जब मुझे दफना लिया जाए तो अब दोनों बेटियों को लेकर कोहे अबू कुबैस पे चढ़ जाना, पहाड़ी पे चढ़ के जब तुम कोहे अबू कुबैस पे जाना तो अल्लाह ताला से अर्ज करना, फुजैल ने जिंदगी भर इनकी परवरिश की, वो कब्र में जा चुका है, अब ये तेरे सपुर्द करती, तेरे सपुर्द करती है। अभी वो ये जुमले पूरे कर नहीं पाई थी कि नीचे से सुल्तान यमन गुजरा, सुल्तान यमन ने जब देखा दोनों बेटियों को अपनी कफारत में लिया, और बेटियों की मां की इजाजत से दोनों लड़कियों की शादी अपने दोनों बेटों से। यहां एक जुमला रज कर जाऊं, ये जुमला जरूर बताइएगा, सब लोगों को बताइए, जो जो बंदा सुन रहेगा ये जुमला जरूर बताना। फुजैल क्या करते थे, डाका डालते हुए औरत को हाथ नहीं लगाते थे, और जिस काफिले में औरत होती थी उस काफिले को नहीं लूटते थे, और जिसने जिंदगी भर दूसरों की औरतों की इज्जत की, खुदा ताला ने उसकी बच्चियों की भी इज्जत की, उनको रुसवा नहीं किया,
سلطان یمن کے بیٹوں سے ان کی جا کے شادی ہوئی. تو اس لیے دوسروں کی بچیوں کی عزت کریں گے تو ہماری بیٹیوں کی بھی عزت ہوگی. آپ وفات پا گئے, معلوم ہے آپ کی قبر کیا ہے, قبر کہاں ہے؟ حضرت فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ کی قبر مکہ مکرمہ میں ہے. کہاں؟ جہاں حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی قبر ہے, اس قبرستان میں ان کے قریب ان کی قبر ہے. بعض نے کہا 3 ربیع الاول کو دنیا سے رخصت ہوئے, اور بعض نے کہا محرم الحرام کو دنیا سے رخصت ہوئے. 187 ہجری کے اندر دنیا سے یہ تشریف لے کر گئے. اللہ تعالیٰ ان پر مزید رحمتیں نشاور فرمائے اور ہماری حاضری جو ہے وہ قبول کرے. اجازت دیجیے, واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.